और छिंदवाड़ा में जहरीले कफ सिरप कांड के बाद खाद्य एवं औषधि विभाग की कार्रवाई से नाराज छिंदवाड़ा जिला औषधि विक्रेता संघ ने जिले भर में अनिश्चितकालीन हड़ताल शुरू कर दी है। संघ की इस हड़ताल के चलते जिले की 1100 से ज्यादा होलसेल और रिटेल दवा की दुकानें पूरी तरीके से बंद हो चुकी हैं। केमिस्ट बंद होने की वजह से लोगों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। प्रशासन की लापरवाही के चलते जिला अस्पताल का भारत जन औषधि केंद्र भी सुबह 10:30 बजे तक बंद रहा। है दवाइयाँ मिल नहीं रही, सब दवाखाना बंद है। हम इंजेक्शन के लिए ढूंढ रहे हैं तो हमको नहीं मिल रहा है, हमको परेशानी जा रही है। आज हमें सर्दी खांसी बच्चों को है, घर में बहुत से लोग बीमार हैं। मैं खुद बीपी का पेशेंट हूँ, रोज गोलियां लेता हूँ, लेकिन आज जहाँ भी जा रहा हूँ कम से कम 10-15 मेडिकल स्टोर देख लिए, सभी बंद मिल रहा है। बाद में पता लगा कि आज हड़ताल है। बहुत ही असुविधा हो रही है और अब मेरी जो समय पे जो गोलियां खाना था उसमें थोड़ी सी विघ्न पड़ रहा है। हमारा प्रशासन से अनुरोध है और क्या कहते हैं दवाई विक्रेताओं से भी अनुरोध है कि आम जन की समस्याओं पे वो तरफ ध्यान दें और हमको उपलब्ध कराएं ताकि हम अपना जीवन सहज जी सके और हमें दवाई और औषधियां उपलब्ध हो सके। यही कामना हम प्रशासन से भी चाहते हैं।